वज्रे प्रसिद्धं नवनीत चौरं गोपांगनानां च दुकुल चौरं अनेक जन्माजित पापं चौरं चौराग्रगण्यं पुरुषं नमामि। मैं चौरों में उस अग्रणी को प्रणाम करता हूँ जो ब्रज में माखन चोर के रूप में प्रसिद्ध है और जो गोपियों के कपड़े चुराते हैं और जो उनकी शरण में आने वालों के लिए कई जन्मों में अर्जित पापों को चुरा लेते हैं। श्री राधिकाया हृदयश्च चौरम नवमुत्श्यामल कांति चौरम पदाश्रितानां च समस्त चौरम चौराग्रगण्यं पुरुषं नमामि। मैं चौरों में सबसे अग्रणी को प्रणाम करता हूँ जिन्होंने श्रीमती राधिका के दिल को चुरा लिया है, जिन्होंने ताजी बारिश के बादल की काली चमक को चुरा लिया है और चरणों का आश्रय लेने वालों के सभी पापों और कष्टों को चुरा लेते हैं। अकिंचनी कृत्य पदाश्रितं यः करोति भिक्षुं पथिकेह हीनं केनाप्यहो भीष्ण चौरैदं दृष्टः श्रुतो वान जगत्रेपि। वह अपने समर्पित भक्तों को दरिद्र और भटकते बेघर भिखारियों में बदल देते हैं। आहा, ऐसा भयानक चोर तीनों लोकों में न कभी देखा गया न सुना गया। यदि नामापि हरत्य शेषम गिरी प्रसारानपि पापराशिन आश्चर्य रूपो ननु चौरैदग् दृष्टः श्रुतो वन मया कदापि। उनके नाम के उच्चारण मात्र से मनुष्य के पापों का पहाड़ धुल जाता है। ऐसा आश्चर्यजनक अद्भुत चोर मैंने कभी नहीं देखा या सुना है। धनं च मानं च तथेन्द्रियाणि प्राणश्च चरत्वा मम सर्वमेव पलायसे कुत्र धृतोऽध चौर त्वं भक्ति दाम्नासि मया निरुद्ध। हे चोर, मेरा धन, मेरा सम्मान, मेरी इंद्रिया, मेरे जीवन और मेरा सब कुछ चुरा कर आप कहाँ भाग सकते हैं? मैंने तुम्हें अपनी भक्ति की रस्सी से पकड़ लिया है। छीनत्सि घोरं यमपाशबन्धं भीनत्सि भीमं भवपाशबन्धं छीनत्सि सर्वस्य समस्तबन्धं नैवात्मनो भक्तकृतं तु बन्धं। आप यमराज के भयानक पाश को काटते हैं, आप भौतिक अस्तित्व के भयानक पाश को काटते हैं और आप हर किसी के भौतिक बंधन को काटते हैं, लेकिन आप स्वयं के प्रेमी भक्तों द्वारा बांधी गई गांठ को काटने में असमर्थ है। मनमानसे तामसरासि घोरे कारागृहे दुखमये निबद्ध लभस्व हे चोर हरे चिराय स्वचौर्य दोषोचित मेव दंडम। हे मेरा सब कुछ चुराने वाले, हे चोर, आज मैंने तुम्हें अपने हृदय के उस दुखदायी कारागृह में कैद कर लिया है जो मेरे अज्ञान के घोर अंधकार के कारण अत्यंत भयभीत है और तुम लंबे समय तक वहाँ रहोगे और अपने चोरी के अपराधों के लिए उचित दंड पाओगे।
काराग्रहे वसदारदिये मदिये मद्भक्ति पाश दृढ़बंधन निश्चल सन् त्वां कृष्ण हे प्रलय कोटिस्तांत्रेपि सर्वस्व चौर हृदयान ही मोचयामि। हे कृष्ण, मेरे सब कुछ के चोर, मेरी भक्ति का फंदा सदैव कड़ा रहेगा, इसीलिए आप मेरे हृदय रूपी कारागृह में निवास करते रहेंगे, क्योंकि मैं आपको लाखों युगों तक मुक्त नहीं करूंगा।